सरसों के खेतों पर चांदनी उतर चुकी थी। पीले फूल दिन में जितने छटक होते हैं, रात में उतने ही रहस्यमय। हवा जब बहती तो फूलों की पंखुड़ियां एक दूसरे से टकराकर जैसे कोई धीमी धुन रच देती। उसी धुन के बीच रीना खड़ी थी, हल्की सी शॉल ओढ़े, आंखों में देर रात की थकान और दिल में अनकहा इंतजार। रवि देर से आया था, कदमों की आहट जैसे दूर से ही पहचान ली थी उसने। वह पलटा और छांद की रोशनी में रवि का चेहरा साफ दिखा। आंखों में वही पुरानी शरारत, होठों पर दबा हुआ मुस्कान का राज। इतनी रात? रीना की आवाज में शिकायत कम, चाहत ज्यादा थी। रातें देर से ही तो आती हैं ताकि हम जल्दी मिल सकें, रवि ने कहा। शब्द हल्के थे, असर गहरा। दोनों खेत के बीच पगडंडी पर चल पड़े। सरसों की ऊंची टहनियां उनके कंधों से छूती हुई निकल जाती, जैसे राह में खुद ही रास्ता बनाती हों। हवा में मिट्टी की सौंधी खुशबू थी और कहीं दूर से झिंगुरों की आवाज। रीना ने अपनी शॉल ठीक की। रवि की नजर उस हरकत पर ठहर गई। उसकी उंगलियों की हल्की सी कंपी, जैसे दिल की धड़कन बाहर झलक आई हो। तुम्हें ठंड लग रही है? नहीं, रीना मुस्कुराई। बस रात गहरी है। रवि ने बिना कुछ कहे अपनी जैकेट उसके कंधों पर डाल दी। उंगलियां बस एक पल को उसकी कलाई से टकराईं। इतना सा स्पर्श और रीना की सांसें गिनती भूल गईं। वे एक सूखे मेड़ पर बैठ गए। छांद सामने था, खेत चारों ओर, एकांत ऐसा कि शब्द भी धीरे बोलने लगे। याद है? रीना ने कहा, पहली बार यहीं मिले थे? याद है? रवि ने आंखें झुकाईं। तुम्हारी हंसी ने मुझे बांध लिया था। रीना ने नजर उठाकर देखा। नजरों का मिलना किसी वादे जैसा था, बिना कहे सब कह देने का। हवा तेज हुई। सरसों के फूलों की सरसराहट ने उनके बीच की खामोशी को और गाढ़ा कर दिया। रवि थोड़ा पास खिसका, इतना कि उसकी गर्माहट रीना को महसूस हो। अगर मैं ज्यादा पास आ जाऊं? उसने धीमे से पूछा। तो? रीना ने जवाब में बस उसकी ओर झुककर बैठना चुना। शब्दों की जरूरत नहीं थी। उस पल में समय ठहर गया। रवि की उंगलियां रीना की हथेली ढूंढती हुई आईं। हथेलियां मिली, नरमी, भरोसा और हल्की सी आग। दिल की धड़कनें जैसे एक दूसरे से ताल मिलाने लगी। तुम्हारे हाथ, रवि ने फुसफुसाया, हर बार मुझे घर की याद दिलाते हैं। रीना ने आंखें बंद की। उसकी सांसें रवि की सांसों से उलझीं, इतनी नजदीक कि शब्द भी शर्मा जाए। रवि ने उसकी ठुड्डी के पास आकर रुकना चुना, बस इतना कि एहसास अपनी हद पहचान ले। रीना ने आंखें खोली। नजरों में सवाल नहीं, अनुमति थी। वह पल लंबा था, इतना लंबा कि सरसों के फूल भी चुप हो गए हों। रवि ने बस उसकी पेशानी को छुआ, एक नरम धीमा सा स्पर्श। रीना की पलकों पर कंपी दौड़ गई। रवि, उसने कहा, कभी कभी डर लगता है। किस बात का? कि यह रात कहीं खत्म ना हो जाए। रवि मुस्कुराया। कुछ रातें खत्म होने के लिए नहीं होती, वे याद बनकर रहती हैं। वे उठे। खेत के बीच चलते हुए रीना का दुपट्टा हवा में लहराया। रवि ने उसे थाम लिया। एक बहाना, एक वजह। दुपट्टे की रेशमी छुअन उंगलियों में ठहर गई। छोड़ो, रीना ने हंसते हुए कहा। अगर छोड़ दिया? रवि ने धीरे से जवाब दिया, तो हवा ले जाएगी। तो ले जाने दो। नहीं, उसने दुपट्टा उसकी ओर बढ़ाया। जो मेरा है मैं उसे संभाल कर रखता हूं। वे फिर रुके, इस बार और पास। दिल की धड़कनें साफ सुनाई दे रही थीं। रीना ने सिर रवि के कंधे पर टिका दिया। उसका वजन नहीं, उसका भरोसा था। रवि ने उसकी पीठ पर हाथ रखा, खुला नहीं, थामने वाला, जैसे कह रहा हो, मैं यहीं हूं। रात और गहरी हुई। चांद थोड़ा ढल गया, पर रोशनी कम नहीं हुई। कल? रीना ने पूछा। कल भी, रवि ने कहा। और उसके बाद भी? वादे? नहीं, उसने उसकी हथेली दबाई। एहसास। वे धीरे धीरे पगडंडी की ओर लौटे। जाते जाते रीना ने पीछे मुड़कर सरसों के खेतों को देखा। पीले फूल अब भी झूम रहे थे, जैसे इस रात का राज अपने भीतर छुपाए। रवि ने उसका हाथ थामे रखा। कोई जल्दी नहीं थी। जब रास्ता अलग होने लगा, रीना रुकी। रवि भी। ये रात, उसने कहा, मेरे साथ रहेगी। रवि ने उसकी आंखों में देखा। मेरे साथ भी। वे बिना किसी बड़े इशारे के अलग हो गए। बस एक आखिरी नजर, एक धीमी मुस्कान। सरसों के खेतों में हवा फिर चली और उस हवा में दो दिलों की गर्माहट देर तक बनी रही। जैसे कुछ मुलाकातें